ये जी हमने मोटर की फ़िटिंग की है। ये हमारी आधी की मोटर लगी हुई है, ठीक है। इसको हमने कल फिट किया था। तो ये इसका हमने एक मिसाइल का पाइप आ रहा है, ये हमारे इसके आगे हमने पीपीआर का नॉन रिटर्न वाल लगाया है, ताकि हमारी जो इस मोटर का पानी है वो मिसाइल की तरफ ना जाए। फिर ये दूसरा हमारी टी लाख के नीचे पाइप जा रहा है, ये हमारी टंकी की तरफ जा रहा है, जिससे हम मिसाइल से अगर पानी भरना चाहें टंकी को तब भी, और अगर इस मोटर के ज़रिए भरना चाहें तब भी, ठीक है। ये हमने फिर सक्शन का पाइप आगे ऊपर ही अपने वाल लगा दिए, ताकि इधर से पानी पीने के लिए साफ़ पानी अगर भरना चाहें मिसाइल का वो भर लें, और दूसरा अगर उधर से गाड़ी वगैरह वाश करना चाहते हैं इस मोटर के ज़रिए तो भी वाश हो जाए।